प्रेशर कुकर का असली मैजिक वही होता है जो सख्त चीजों को भी नरम और टेस्टी बना दे। हर चीज प्रेशर कुकर के लिए नहीं होता। कुछ चीजें ज्यादा प्रेशर से बिल्कुल बर्बाद हो जाती हैं। प्रेशर कुकर सही चीज के लिए वरदान है और गलत चीज के लिए नुकसान। याद रखिए, प्रेशर कुकर टाइम बचाता है, टेस्ट बढ़ाता है, बस सही चीज पकनी चाहिए।